सुंदरवन के जंगल में एक टुनटुनी नाम की चिड़िया अपने पति कालू कौवे और अपनी प्यारी बेटी रूसी चिड़िया के साथ रहती थी। कालू कौवा बाकी पक्षियों के तरह एक किसान था और वह अपने खेत में काम कर रहा था। जंगल में बाकी सारे पक्षी अपने लड़के और लड़कियों का जन्मदिन मनाया करते थे। धीरे धीरे कुछ दिन बाद कालू कौवा का बेटी रूसी चिड़िया का भी जन्मदिन आने वाला था। मम्मा, मेरा जन्मदिन आ रहा है। क्या मेरा जन्मदिन बाकी पक्षियों के तरह भी आप मनाएंगे कि नहीं? कालू कौवा के पास कुछ पैसे ना होने की वजह से वह अपनी बेटी रूसी चिड़िया से कहता है, बेटा, इस बार फसल नहीं हुई थी तो मेरे पास पैसे भी नहीं हैं। मैं तुम्हारा इस बार जन्मदिन नहीं मना पाऊंगा। तभी इतना बात सुनकर कालू कौवा की बेटी रूसी चिड़िया अपने कमरे में चली जाती है और वहाँ रोने लगती है। जंगल में सभी पक्षी अपने बच्चों का जन्मदिन मनाते हैं और मेरे मम्मी पापा मेरा जन्मदिन नहीं मनाते हैं। मैं अब पापा से कभी बात नहीं करूंगी। और धीरे धीरे इसी तरह दिन गुजर रहा था। तभी रूसी चिड़िया की सहेली टूनी चिड़िया का जन्मदिन आता है। वह अपनी प्यारी सहेली रूसी चिड़िया के पास आती है। रूसी बहन, मेरा इस सोमवार को जन्मदिन है और मैं भी सभी पक्षियों को इनवाइट की हूँ और तुम्हें भी कर रही हूँ। तुम मेरे जन्मदिन पर जरूर आना। अच्छा ठीक है टूनी, मैं अपने मम्मी पापा से पूछकर तुम्हारे बर्थडे में जरूर आऊंगी। इतना बात कहकर टूनी चिड़िया अपने घर चली आती है और रूसी चिड़िया भी अपने जन्मदिन के बारे में बहुत सोचती है। तभी 2 दिन बाद सोमवार का दिन आ जाता है और रूसी चिड़िया अपनी सहेली टूनी चिड़िया के घर गिफ्ट लेकर पहुंच जाती है। जहां जंगल के सभी पक्षी टूनी के घर उसका जन्मदिन मनाने आए थे और रूसी चिड़िया भी अपनी सहेली के घर आ चुकी थी। जब रूसी चिड़िया अपने सहेली टूनी चिड़िया का जन्मदिन मनाकर जा रही थी तो तभी वह देखती है कि उसके पापा कालू कौवे का बहुत तबीयत खराब था और तबीयत खराब होने की वजह से कालू कौवा का मौत हो जाता है और रूसी चिड़िया और टुनटुनी चिड़िया अकेली हो जाती हैं। फिर जंगल का मकान मालिक उन दोनों को घर से निकाल देता है। मम्मा, अब हम लोग कहाँ रहेंगे? अब पापा भी नहीं रहे। अब हम लोग जाए तो कहाँ जाएं? बेटी, तुम चिंता ना करो, मैं अभी तुम्हें दूसरे जंगल में ले चलती हूँ। फिर इतना कहकर टुनटुनी चिड़िया अपनी बेटी रूसी चिड़िया को लेकर मदनपुर जंगल में आ जाती है। जहाँ वह टुनटुनी चिड़िया एक खेत लेकर वहाँ कुछ खेती बाड़ी करने लगती है। मम्मा, हमारे पास तो रहने का कोई घर नहीं है। वह कल्लन आंटी हमें बेघर वाली बोल रही हैं। अरे बेटी, तुम चिंता ना करो, मैं अभी कुछ करती हूँ। फिर वह टुनटुनी चिड़िया बांसों का एक अपना घर बनाती है और टुनटुनी चिड़िया की बेटी रूसी चिड़िया खुशी खुशी रहने लगती है। अपनी बेटी रूसी चिड़िया का जन्मदिन भी मनाती है। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।